तो आप लोग देख सकते हैं ये सारे के सारे जो है ऑनलाइन बुक हुए पार्सल हैं। ये अमेज़ोन से है और ये भी अमेज़ोन से, ये सारे डिलीवरी के पार्सल रखे हैं। और ये जा रही है गांठ की दवा, ये 1 2 3 ये गांठ की दवा के पर्सनल पार्सल हैं दोस्तों। गांठ की दवा जहाँ जो प्रॉब्लम आ रही हो गांठों की आपके यहाँ पर, तो आप लोग वो मंगा सकते हैं दोस्तों। डिलीवरी हमारे पास से ऑल ओवर इंडिया हो जाती है। सारी मेडिसिन अवेलेबल हैं। और दोस्तों जैसे कि आप लोग परेशान हो रहे हो, बच्चे सही नहीं पल रहे हैं आपके यहाँ पर, या फिर जो है बच्चों में कमज़ोरी आ रही है, या फिर बीमार हो जाते हैं कबूतर दोस्तों, छोटे बड़े होकर के मर जाते हैं दोस्तों कबूतर, तो दोस्तों ब्रीडिंग किट यूज़ कर सकते हैं हमारी आप लोग।